कुछ गम बंदे के बड़े जाती किस्म के होते हैं, निजी किस्म के। बंदा किसी करीबी दोस्त को भी नहीं कह सकता, वो होते ही बड़े जाती है। अपने आप से भी बंदा वो बात नहीं कर सकता, वो जाती बिल्कुल निजी बात की नहीं जा सकती। बंदा डरता है करते, क्या करे, किससे करे। तो दीन ने दुआ बताई है ना, जो किसी से नहीं कह सकते रब रसूल से कह दो। तुम्हारा पर्दा भी रखा जाएगा, मसला भी हल किया जाएगा। और हुजूर फरमाते हैं रब से जो जितना मांगता है रब उतना ही राजी होता है।